ओडी जो है वो मेरे उड़ीसा के लिए है, क्योंकि मैं उड़ीसा से बिलोंग करता हूँ, उड़ीसा के केंद्रीय डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करता हूँ, इसलिए मेरा नाम रखा हुआ है बंटी भाई ओडी, जो कि मैं आप ही का हूँ, आपका बंटी भाई फ्रॉम उड़ीसा। तो फिर चलिए आज का ब्लॉग शुरू करते हैं, जो कि मोटो ब्लॉगिंग होगा। तो मैं आज घूमने आया हूँ हमारे डिस्ट्रिक्ट का एक बढ़िया शानदार प्लेस, जो कि पहला जो जगह है वो है माँ घटागातारिणी का टेम्पल है, जो कि बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है यहाँ पर केंद्रीय डिस्ट्रिक्ट में। केंद्रीय डिस्ट्रिक्ट के 90% से ज़्यादा लोग आप कह सकते हैं तो माँ घटागातारिणी जी को पूजा करते हैं यहाँ तक कि वो मेरे भी पूज्य हैं। मैं जो भी काम करता हूँ पहले उन्हीं का नाम लेकर करता हूँ, जैसे कि आज भी घर से निकला हूँ तो उन्हीं का नाम लेकर निकला हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ का नज़ारा बहुत ही सुंदर होता है। ये मेरे घर से करीब 12-13 किलोमीटर दूर है, तो मैं आ गया हूँ यहाँ पर। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ब्लॉग। और हाँ, एक बात बताना भूल गया मैं आपको कि जो दूसरा प्लेस है जहाँ पर हम जाएंगे उसको इसलिए नहीं बताया था, अगर कोई परेशानी होती है, मगर जैसे कि बारिश हो जाता है, आपको नज़ारा देख के समझ आ रहा होगा कि क्या मंजर है यहाँ पे। तो इसलिए हम देखते हैं क्या होता है। अगर सब ठीक रहा, बारिश नहीं हुआ और रात नहीं हुई तो हम जाएंगे गुंडीचा घागी, उसको बोलते हैं, जगह का नाम है गुंडीचा घागी, जो कि एक बहुत ही सीनरी प्लेस है। और वहाँ पर आपको बढ़िया सा वाटरफॉल देखने के लिए मिलेगा। हम अभी पहुंच गए हैं आनंदपुर में, जो कि हम जहाँ पर जाने वाले हैं वहाँ और 40 किलोमीटर दूर है यहाँ से। तो चलिए, यहाँ पर एक बड़ा जगन्नाथ जी का मंदिर है हमारा। ये है, तो यहाँ से स्टार्ट होके पूरा चलता है। और यहाँ पर भी 4 द्वार रहते हैं। यहाँ पर एक द्वार है, छोटा छोटा किया गया है, ये पूरा रहता है, वहाँ से पूरा यहाँ तक रहता है उसका।
make it last forever. Stop in time, yeah, I'm surrendering. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the sky, all because of you. Dripping lights paint the sky, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. Can make me I've been getting out of bed these past few days. Think it's fair to be proud about it. I've quit ordering from all those fast food chains. I'm feeling better, there's no doubt about it. And my days are brighter, my shoulders are so much lighter. Just for a moment there, I thought that there was nothing more to life. I thought about it, wrote a couple songs about it. Just for a moment there, I lost myself. Mind if I be real for a minute? It's almost like everything I feel had a limit. It now gone past. Finding reasons to smile and to laugh, and whenever it's a bad day, music is my band-aid. अभी पहुंचने वाले हैं घटंगा माता रानी जी के टेंपल के पास। ये रहा रास्ता और सिर्फ 500-600 मीटर रहेगा मंदिर से दूर। 500-600 मीटर दूर ही हैं हम फिलहाल। तो चलते हैं अभी माँ के दर्शन के लिए। मैं अभी पूरा जो देखते हैं भीग चुका हूँ, मतलब तब से ही भीग रहा हूँ। तो यहाँ पर मैं बात कर रहा था, अभी रुका था थोड़ी देर पहले एक जगह पे, तो बोल रहे थे कि अभी पहन पड़ गया होगा, मतलब माता जी का नहाने धोने का टाइम हो गया है अभी। तो सो रहे होंगे शायद माता जी। तो हम अभी पहुंचने वाले हैं, देखते हैं अगर मंदिर खुला होगा तो दर्शन करने को मिलेगा, नहीं तो हम सीधा गुंडीचा घाई चले जाएंगे, वहाँ पर वाटरफॉल देखेंगे। और ये आप देख सकते हैं यहाँ का नज़ारा कैसा, जंगल ही जंगल है दो तरफ। पहाड़ पड़ गया है यहाँ पे।
ये देख सकते हैं माता रानी जी का मंदिर है ये। अभी तो फिलहाल पौंड पड़ा है। The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. निकलते ही हमारे गुंडीचा घाई के लिए, जो कि यहाँ से करीब करीब 11 किलोमीटर होगा शायद। तो फिर चलते हैं। अच्छा लग रहा है गाड़ी, हाँ? पानी का